रुको जरा, सबर करो। अच्छा बच्चों, पेपर आप लोगों को मिल गया। आपके पास 3 घंटे हैं। 3 घंटों के बाद मैं आपसे पेपर ले लूंगा, तो लिखना स्टार्ट करो। A few moments later. लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? अभी आप लोग लिख क्यों नहीं रहे हो? अरे सर, पेपर कहाँ से करेंगे, हम लोगों को कुछ आता ही नहीं है। अच्छा, तो चलो निकालो फिर। आ जाओ सब, आ जाओ। लॉन्ग क्वेश्चन लिखो पहले, लॉन्ग।